अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली। तो कैसे हैं आप सब। दुआ और उम्मीद यही कि आप जहां हो खैरियत से हैं और मज़े में हो। ये है आपका अपना यूट्यूब चैनल नॉलेज सीक्रेट्स। तो जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि मौसम जो है वो चेंज हो रहा है, बारिशों का मौसम है, तो इस वजह से जो है ना वो नज़ला ज़ुकाम खांसी और गले में ख़राश ये सारे मसले जो है ना ये आजकल आम है। तो मेरी भी आवाज़ से आपको पता चल ही रहा होगा कि मुझे भी जो है वो नज़ला हो चुका है। तो आज मैं आपको एक ऐसी रेमेडी बताने जा रही हूँ जो कि मैं ख़ुद भी यूज़ करती हूँ और मुझे इसका 100% रिज़ल्ट फौरी मिलता है। तो मेरी आपसे यही गुजारिश है कि अगर आप इस रेमेडी को देखना चाहते हैं तो मेरी वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखिएगा बिना स्किप किए, ताकि सारे स्टेप्स आपको समझ आ सकें। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर मेरी वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं और मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेहरबानी कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें और आगे लाजमी शेयर किया करें, ताकि जो भी इस मुसीबत इस परेशानी में मुब्तला है वो इससे निजात पा सके। ठीक है, तो चलिए टाइम ना ज़ाया करते हुए आते हैं रेमेडी की तरफ और मैं आपको बताती हूँ कि आपने रेमेडी कैसे तैयार करनी है और कैसे यूज़ करनी है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जी, तो इसके लिए जो सबसे पहले हमें चीज़ चाहिए होगी वो होगी पानी। इसमें हमने तकरीबन पानी डाल देना है 1 गिलास। ये आप पानी डाल दें और आग इसके नीचे चला दें और फिर मैं आपको बताती हूँ आगे क्या डालना है इसमें। और दूसरी चीज़ जो हमें चाहिए वो है लहसुन के जर्रे। ये आप देख सकते हैं, ये इस तरह आपने लहसुन के 5 जर्रे ले लेने हैं और इनको पानी में डाल देना है। ठीक है, आग आपने मीडियम रखनी है और इस पर आपने इसको पकाना है। ये जो लहसुन होता है ना ये एंटीबैक्टीरियल होता है, किसी भी किस्म के जो जरासीम है उनके असर को ज़ाइल करने के लिए ये इस्तेमाल होता है। तो ये रेमेडी आप इस तरह से बनाएं, इंशाल्लाह अल्लाह ताला के फजल व करम से आपको बहुत जल्द आराम आएगा। अभी इसको मीडियम आंच पे पकने दें 1 से 2 मिनट, फिर मैं आपको बताती हूँ इसमें आगे क्या ऐड करना है। ये अदरक इस तरह से लेके ना आप उसके छोटे छोटे पीस कर लें और ये जो है ना ये पानी में डाल दें। ठीक है, इसके बाद आपने इसके अंदर ऐड करना है ये हल्दी। 1 चम्मच जो आपने ना वो इसमें हल्दी ऐड करनी है। ठीक है, अब आपने इसको पकने देना है आहिस्ता आग पे ना, इसको पकने देना है 3 से 4 मिनट तक। आज मेरा जो है ना वो मेरा अपना गला ख़राब है, मुझे ज़ुकाम हुआ है, मेरी आवाज़ से आपको पता चल रहा होगा। तो ये रेमेडी मैं अपने लिए बना रही थी, तो मैंने सोचा कि अपने व्यूअर्स के साथ भी शेयर करूं। यकीन जाने आप इसके जो है ना बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलने वाले हैं। ये आप एक बार पिए इसको और इंशाल्लाह पहली बार के इस्तेमाल से ही आपको काफ़ी फ़र्क नज़र आएगा। तो अब अगली चीज़ जो हमने इसके अंदर डालनी है ना, नेक्स्ट चीज़ जो हमने इसके अंदर डालनी है वो है हमारे पास ग्रीन टी। ये हमने जो है ना इस तरह से ग्रीन टी इसके अंदर डाल देनी है और अब हमने इसको पकाना है तकरीबन 2 मिनट तक। ठीक है, अब हमने लेकिन जो है इसकी आग ना वो हमने तेज़ कर देनी है। अब हमने इसको तेज़ आग पे पकाना है 2 से 3 मिनट तक। तो 3 मिनट के बाद मैं आपसे मिलती हूँ। ये आप देख सकते हैं इसको पकते हुए जो है ना वो 2 से 3 मिनट हो चुके हैं तकरीबन। तो अब मैं इसको छानने लगी हूँ, तो फिर मैं आपको बताती हूँ इसमें आगे क्या डालना है। ये जो है ना ये रेमेडी ये ज़रूरी नहीं है कि आपने सिर्फ सर्दियों में यूज़ करनी है। सर्दियों में तो होता ही है नज़ला ज़ुकाम, अगर आपको गर्मी की वजह से भी हो जाए ना तो तब भी आपने ये इस्तेमाल कर लेनी है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बच्चे बूढ़े जो मर्ज़ी इसको इस्तेमाल करें और आपको इंशाल्लाह ख़ुद असर और फ़र्क नज़र आ जाएगा। तो अब मैं इसको छानने के बाद आगे आपको बताती हूँ, हम इसकी एंडिंग की तरफ जाएंगे। एंडिंग प्रोसेस क्या है इसका, इसमें क्या और डालना है वो फिर मैं आपको बताती हूँ, मेरे साथ रहिए। तो ये नहीं जी, इसको मैंने जो है वो छान के कप में डाल लिया है। अब हमने क्या करना है, इसके लास्ट पे ये जो लेमन है ना, ये लेमन है मेरे पास, ये अब हमने इसके अंदर ऐड कर देना है। ये आप अपनी टेस्ट के लिहाज से भी कर सकते हैं, लेकिन तकरीबन जो हाफ़ लेमन है ना वो इसमें आप ऐड कर दें। ये लेमन हो गया और ये अब जो लास्ट चीज़ है मेरे पास, ये देखें, ये है मेरे पास हनी, शहद। इसकी जो है ना वो 1 चम्मच हमने इसके अंदर डाल देनी है। ठीक है, ये हमने डालना है मीठा करने के लिए इसको। ये लें जी, ये शहद चला गया। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करें और ये बहुत ही झटपट से बनने वाली रेमेडी जो है वो तैयार है। अब आप इसको पिएं और मुझे बताएं कि आपने इसको कैसा पाया और कैसे इसके इफ़ेक्ट्स जो हैं वो आप पे पड़े हैं, कितना आपको आराम आया है। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद है कि बाकी वीडियोस की तरह ये वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में मुझे लाजमी बताया करें कि आपको इस चीज़ के कैसे रिजल्ट्स मिले हैं। तो अब मैं नेक्स्ट वीडियो तक के लिए आपसे इजाज़त चाहती हूँ। दुआ और उम्मीद यही कि आप जहाँ रहें
खुश व खुर्रम रहें और ठीक ठाक रहें। मुझे और मेरी फैमिली को दुआओं में याद रखा करें। तो अल्लाह हाफिज़। सुभान अल्लाह।